हवा ठंडी थी, शहर की धुंध में सूरज का चेहरा छिपा था। हर गली के मोड़ पर चाय की सुगंध हवा में घुल रही थी, मगर सत्यन की आंखों में बस भूख की तड़प थी। उम्र 10 बरस भी न हुई थी, मगर फुटपाथ उसकी जिंदगी का मैदान बन चुका था। कल रात को भी ठीक से पेट नहीं भरा था, आज का तो पता नहीं। वो धीरे धीरे आगे बढ़ रहा था, हर कूड़ेदान में किसी बचे खुचे टुकड़े की आस लगाए। अचानक सामने वो आ गई, बूढ़ी बिल्लो माँ। उसकी सूखी हड्डियों से चमड़ी चिपकी हुई थी, आंखों में उदासी झलक रही थी। सत्यन को अपनी भूख भूल गई। उसकी जेब में सिर्फ एक आधा रोटी का टुकड़ा था। वो उसे धीरे धीरे बिल्लो के सामने रख दिया। बिल्लो माँ ने झिझकते हुए उसे सूंघा, फिर बड़े ही ध्यान से खाने लगी। हर निवाले के साथ सत्यन को खुशी होती, भूख का एहसास कम होता। बिल्लो माँ ने खा लिया तो उसने अपनी तरफ बढ़ाए बगैर कहा, खा लो बिल्लो माँ, आज मुझे तुमसे ज़्यादा भूख नहीं है। उसकी ये मासूमियत किसी फरिश्ता के हाथ की तरह बूढ़ी बिल्लो के दिल को सहला गई। वो उठकर सत्यन के पैरों में रगड़ गई, जैसे धन्यवाद कह रही हो। सत्यन मुस्कुराया। उस भूखी पेट में भी उसके अंदर दया का समंदर लहरा रहा था। शाम ढलने लगी। सत्यन ने रात गुजारने के लिए एक कोने में जगह ढूंढ ली। बिल्लो माँ उसके पास ही आकर बैठ गई। वो अब सत्यन का एक हिस्सा हो चुकी थी। रात भर उसके छोटे से बदन की गर्मी सत्यन को ठंड से बचाती रही। सुबह हुई, आसमान साफ था, सूरज की किरणें चमक रही थी। सत्यन बिल्लो माँ को अलविदा कहने जा रहा था, तभी उसकी नज़र पास ही एक फलों के ठेले पर पड़ी। उसने दौड़ लगाई, वहाँ जाकर कुछ पैसे के बदले कुछ सड़े हुए केले ले आया। उसने उन केलों को बिल्लो माँ के सामने रख दिए। उसके चेहरे पर वही मुस्कान थी, वही दयालु नजरें। सत्यन को पता था उसे खुद भी भूख लगी होगी, मगर उसके सामने उसने फिर खुद को पीछे रख दिया था। सत्यन के छोटे से दिल में जो भाव थे वो किसी बड़े बूढ़े की समझ से परे थे। वो शायद पेट की भूख को तो समझता नहीं था, मगर दिल की भूख को शायद ही कोई उससे बेहतर समझ पाता हो। इस ठंडी सुबह में फुटपाथ के उस कोने में दो जिंदगियों के बीच बनी ये खूबसूरत दोस्ती शहर की धुंध को चीरकर इंसानियत की एक गर्म लहर बिखेर रही थी।